and tried to camouflage his cowardice by his rubbish claims of wanting to send out a message of what he thought the youth of India needed today, according to all the media reports that I have read. Who allows a moron to decide what the world should be doing or how a girl should dress? Why doesn't a loser like him have the fear of the law before he decides to attack a girl who is unarmed, unprepared, and someone who is in a state to try and do her work to the best of her ability? If actresses are under the radar of such harmful mindsets, then how would the common girl or woman be safe? It angers me to realize that a man thought it is okay to raise his hand and be violent with a woman at his will. If he was of a set opinion, then why was he a part of the crowd for 3 days? Why did he get a junior artist card from an industry which he detests? What right did he have for such barbarity? If someone is opposed to any ideologies, an educated society and its youth should raise their voice, protest in a peaceful manner, and have a dialogue. Not beat, attack, and feel that he will be scot-free. There is no faith or moral teaching that justifies a violent act to achieve what one might want to. This loser does not represent my beautiful faith, which in itself means peace and submission. He apparently attacked me because I was an actress to send out his warped message. I hereby use the same status to appeal to all women to stand against such acts. I'm not here to promote any kind of dress code or stating that one must or mustn't wear certain clothes. I'm only here to state that no one, and I repeat, no one has the right to attack, hurt, or torture anybody, be it a woman or man, for exercising what one's personal thoughts or beliefs might be. I fully trust the judiciary system of our country, and I sincerely hope that starting from me, every woman of this country gets justice for any such attacks, no matter how big or small. I feel the pain of all women who have to go through any such attacks in the name of moral policing. I applaud and thereby urge the media to stand by every woman who has or may go through any such attacks, keeping aside their claimed bogus intentions. I thank Sai Baba Telefilms for all the support and their team after this unfortunate incident. I thank Star Plus for being the most amazing network and giving me their full support and fighting this with me shoulder to shoulder. I am proud of completing India's Raw Star and not letting this cowardly attack spoil our amazing finale. I completed the shoot post the attack only to send a message to all the girls, to all the women of India, to stand up against this and keep your head held high. I know, and I so know, that this man does not represent the youth of our country, does not represent India. I know this because this coward was outnumbered by the young boys, the real youth who were outraged by this cowardly attack on me.
I thank my family, my friends, my fans, the media, TV industry, and the film industry for all the love and support that they have given me and spoken in support of me. I assure you all that I am hurt, but not out. I am shocked, but more determined. I am injured, but stronger than ever. And may the Almighty bless all mankind, because that's what we need. Thank you all for being here. I really, really appreciate it. जो भी सवाल इसके बारे में पूछना चाहते हैं मैं हिंदी में जवाब दे सकती हूँ, बट आई कैन नॉट रियली रेप्लिकेट एवरीथिंग इन हिंदी बिकॉज दिस केम फ्रॉम माई हार्ट, दिस इज वॉट आई रोट एंड दीज आर नो फेड वर्ड्स, दीज आर माई वर्ड्स विच आई हैव पेन डाउन, सो आई कॉन्ट रियली रिपीट इट इन इंग्लिश, इन हिंदी वट एवर यू आस्क मी आई विल आंसर इन हिंदी. मैं ये नहीं बता सकती क्योंकि ये स्टेटमेंट मैं ऑलरेडी पुलिस को दे चुकी हूँ, और कैसे हुआ क्या हुआ ऑफकोर्स उसके छोटे मोटे क्लिप्स भी हैं जो भी है वो ऑलरेडी पता है सबको जो रिपोर्ट्स आई हैं, बट ये एक मैंने इसलिए कल भी बात नहीं की. आई नो मुझे बहुत सारे कॉल्स आ रहे थे, मैंने ज़्यादा बात नहीं की क्योंकि आई वॉन्टेड फर्स्ट द लॉ टू टेक इट्स कोर्स, जो कुछ हुआ है जो हुआ है, और मेरी स्टेटमेंट भी उनके पास है. एंड स्टार प्लस ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट किया है उन्होंने, और मेरे जो लॉयर हैं सतीश सांचते उन्होंने जो भी एक्शन लिया है और वो ही इसके आगे बोल पाएंगे, बट आई कैन नॉट डाइवर्ज एनी मोर डिटेल्स देन आई हैव गिवन, जो मैं पुलिस को ऑलरेडी दे चुकी हूँ. नहीं आई थिंक यू नो जब आप एक माहौल में होते हैं जहाँ पर आप कंफर्टेबल हो जाते हैं, एक फैमिली जैसी हो जाती है, तो थोड़ा बहुत यू नो आप नज़रअंदाज कर देते हैं कुछ चीज़ें, लेकिन जितनी शायद शॉर्टकमिंग्स उनकी हैं उतनी ही मेरी भी हैं, क्योंकि मैंने भी ये नहीं सोचा कि ऐसा कुछ होगा मेरे साथ, और उस वक्त जो मेरे आसपास थे वो सिर्फ मेरे स्टाफ थे, तो इट जस्ट टेक्स दैट वन फ्रैक्शन ऑफ अ सेकेंड कुछ होने के लिए. तो मैं चाहूँगी और अपील करूँगी कि जितने भी आर्टिस्ट हैं, चाहे वो छोटे हो बड़े हो, किसी भी तरीके का एक शो हो या लाइव इवेंट हो या जो भी हो, खुद तो आप अपना ध्यान रखें ही, अवेयर रखें ही, लेकिन ये भी इज़ वेरी इम्पोर्टेंट है सेलिब्रिटीज़ के, आप अपनी सिक्योरिटी देख कर यू नो मेक श्योर दैट एवरीथिंग इज़ फाइन. Yes, totally. I think अगर किसी के भी तरफ से यहाँ पर एक लैप्स हुआ है तो वो हुआ है कि बिना सिक्योरिटी चेक किए, बिना कोई जाने, आप किसी को भी एक कार्ड दे सकते हैं, ये भी बिना जाने कि वो किस इंटेंशन से कर रहा है, उसकी हिस्ट्री क्या है. तो अगर उसके पास, मुझे पता नहीं उसके पास अगर कोई ऐसा कार्ड है, बट मैंने जो पढ़ा है आप लोगों के रिपोर्ट्स में कि उसके पास कार्ड है, तो अगर कार्ड है तो देयर इज सर्टेनली समथिंग दैट नीड्स टू बी लुक्ड आफ्टर. बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सिक्योरिटी की. हम इतने बड़े चीज़ें बोलते हैं कि टेररिस्ट अटैक हो गया, ये हो गया, क्या ये टेररिज्म नहीं है? क्या ये टेरर क्रिएट करना नहीं है? ठीक है, लोगों के सामने 10 लोगों में नहीं हुआ, लेकिन एक लड़की के साथ तो हुआ ना, ये भी एक टेरर है. और आई रिपीट, इट हैज नथिंग टू डू विद एनी बिलीफ, नो रिलीजन, नो सेक्ट, नो कल्चर गिव्स यू द परमिशन ऑफ बीइंग वायलेंट, इट डजंट रिप्रेजेंट इट. और अगर ये ऐसा कोई, मैं एक्चुअली बहुत खुश हूँ जो मैंने आज रिपोर्ट पढ़ी है कि वो रिप्रेजेंटेशन है ही नहीं. Thankfully, the truth came out, okay?
उसका जो भी इंटेंशन था उसके खुद के फ्रस्ट्रेशन से, उसके खुद की थिंकिंग थी, मैं बहुत खुश हूँ कि ये आया और उसे उसी लेवल पे डील करना चाहिए उसी तरीके से, क्योंकि ये एक टेररिज़ेशन, ये एक टेरर क्रिएट करना है। नहीं, मैंने अभी तक दर्ज नहीं कराई है और ना ही मुझे कोई कॉल आया है। परवरिश तो दोनों की होनी चाहिए, ऐसा क्यों होता है कि सिर्फ लड़कियों को ही बोला जाता है? लड़कों के माइंड से उनकी परवरिश नहीं होती। मैं अपने भाई के ऊपर बहुत प्राउड करती हूँ कि उसकी जो माइंडसेट है वो मेरे माँ बाप की वजह से आई है। हर लड़के को औरत की इज्जत करना चाहिए, ये एक कोई स्कूल नहीं सिखाती। ये आप जिस तरीके से अपनी बहनों को देखते हो ट्रीट होते हुए, आप जिस तरीके से अपने माँ बाप को देखते हो ट्रीट होते हुए, वहां से आती है, बचपन से आती है। और अगर हम सॉरी हम बहुत कुछ बोलते हैं लेकिन इसका कुछ होता नहीं है ना, होप के इस बारी हो। मैं चाहती हूँ कि स्ट्रिक्टर लॉज हो, मैं चाहती हूँ कि ऐसा कुछ हो जो मैं गुजर रही हूँ। मैंने कहा छोड़ दीजिए, नहीं आपने गलत सुना है, आपने बहुत गलत सुना है। मैंने कहा आप ऑब्वियसली सुन नहीं रहे, कैसे कोई कहेगा छोड़ दीजिए? आप कहेंगे छोड़ दीजिए क्या? लाइक सीरियसली सिंपथी उस आदमी के साथ, डज ही डिजर्व एनी सिंपथी? एक निहत्थी लड़की को अटैक करना क्या वो सिंपथी के लायक है? द साउंड वॉज नॉट क्लियर, सो यू शुड बी क्लियर बिफोर यू आस्क योर क्वेश्चन। यू शुड आस्क मी कि अगर आपने ऐसा कहा, या यू आस्क मी दैट लेटर, बट द थिंग वॉज आई सेड उसको छोड़ना मत, डोंट लेट हिम गो, डोंट लेट हिम गो। एंड आई एम प्राउड कि नोबडी लेट हिम गो एंड he was handed to the police. नहीं, गलत मानता है, वेरी गुड, गलत मानता है, नो प्रॉब्लम, वो आपकी सोच है, आपको अपने तक सीमित रखनी चाहिए। या अगर आप अपने आप को एक ग्रोन अप पर्सन मानते हो तो उसके बारे में बात करें। मैंने एक बहुत अच्छी बात सुनी थी कि पता नहीं किसने कही थी, एक डिबेट चल रहा था, उसने कहा था कि द बिगेस्ट प्रॉब्लम्स ऑफ द वर्ल्ड कैन बी रिजॉल्व विद डायलॉग। जो हम नहीं करते, हम बचपन से बोलते हैं कि उसके कान के नीचे दो देना चाहिए था। और ये और कोई नहीं कहता, ये हमारे आसपास जो बड़े होते हैं वो ही कहते हैं। गौहर, गौहर, a lot of film stars have supported you. Arjun said that the man's hands should be chopped off. What sort of punishment would you expect the judiciary to meet out? I'm sorry, you know this. मैंने बहुत बार पहले भी बोला है कि I don't know why, by God, I was chosen for this unfortunate incident. Why should anyone go through it? क्यों? इसीलिए ना, क्योंकि हमारे यहाँ लॉज नहीं।
डर बिठाते हैं। मुझे कुछ जो जो कुछ भी लॉ में होगा, जो इसके साथ होगा, मैं होप करती हूँ और बिलीव करती हूँ कि कुछ ऐसा हो जो लोगों के दिल में डर बैठाए। ऐसा हुआ है निर्भया केस में, हुआ है, आई होप कि आगे भी होता हो, होना चाहिए, आई थिंक होना चाहिए। एट सम लेवल वी आर अ डेमोक्रेटिक कंट्री, लेकिन वो सिर्फ बातों तक सीमित रह जाता है और इंसानों को लगता है कि वो जो चाहे कर सकते हैं। फ्री कंट्री है यार, फ्री कंट्री तब तक है जब तक आप किसी को हार्म ना कर रहे हो। वन शुड रियलाइज के आपकी सीमा क्या है, और अगर मैंने ये किया तो यार मेरे साथ कुछ गलत होगा। आज वो बंदा इतने चौड़े में बोल रहा है कि हाँ ठीक है जो भी किया मैंने किया, क्योंकि उसे उसे शायद ये लगता है कि वो वैसे ही छूट जाएगा। और बिलीव यू मी, अगर वो छूटेगा तो फिर किसी और लड़की के साथ ये करेगा। मैं ये कहना चाहती हूँ कि उसने खुद बता दिया कि उसने वो क्यों किया, तो इसके लिए आप किसी एक सोच को या किसी एक लिटरली जो कॉन्सेप्ट्स हैं रिलीजन को, फेथ को, आप नहीं ब्लेम कर सकते, आप नहीं उंगली उठा सकते उस पर। अगर कोई उंगली उठाने के लायक है तो वो खुद एक इंसान है, उसकी अपब्रिंगिंग है, वो कहाँ से आता है। अगर आपको उसकी खुद की डिटेल्स पता चल जाए कि वो और क्या क्या करता था, जो पुलिस को पता है, आप उसको ब्लेम कर सकते हैं। और अगर उसका कोई इलाज है तो वो यही है कि उसे उसकी सजा मिले, वो ही एक इलाज है। और मैं कहना चाहूंगी सभी के साथ हर छोटे मोटे लेवल पे ये होता है। आई एम प्राउड ऑफ दोस गर्ल्स जो जिन्होंने रोहतक में वो किया। मैं इतने शौक में थी कि मुझे समझ नहीं आया कि मेरे साथ क्या हुआ। और इंसान मैं उस वक्त भी इंसानियत के लेवल पे सिर्फ एक चीज चीख के पूछ रही थी कि क्यों मारा उसने मुझे, व्हाई डिड ही हिट मी, देयर इज नथिंग एल्स। टोटली just this, that I told myself that will I look back with a swollen face? Yes. Will I feel scared and worried about? यार बच्चे को भी आप ऐसे थप्पड़ मारोगे ना चार लोगों के सामने तो बच्चा भी 10 बार सोचेगा कि I'm not coming, मैं बाहर नहीं आ रहा। So it was very difficult for me, but I said if I don't go back I let him win, and that's not what something I wanted. अफसोस होता है कि आप कैसे इंसान हैं।
कैसे इंसान है. सो आई जस्ट वॉन्ट टू से के जो भी हो, आई एम नॉट सेइंग के जो कहते हैं कि ओके ऐसे कपड़े ना पहनो, इस इंडस्ट्री में काम मत करो. लोग तो ये भी कहते हैं कि अगर आपका यू नो कितने ऐसे इंडिया में कितने डिफरेंट सेक्स हैं, नॉट बिलोंगिंग जस्ट टू वन कम्युनिटी. एवरी कम्युनिटी हैज द थिंग ऑफ पर्दा, डजंट इट? अब उसमें पर्दा यहां तक हो, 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 ये कौन डिसाइड करेगा? अगर कोई बंदा कहे कि यार मुझे नहीं पसंद कि आपने कुर्ता इतना छोटा पहना हुआ है, कुर्ता लंबा पहनो, उसको हक है आपको मारने का? We need dialogue. We need education. We need that. Bahut Kushal has been a source of support for you. What is no question. Portrayal has nothing to do with what a person's psychology is. It's got to do with your upbringing. मेरे लिए एक बॉइल्ड अंडा सफेद भी हो सकता है और एक बॉइल्ड अंडा स्लाइमी भी हो सकता है. मेरा नजरिया है कि मैं उसे स्लाइमी बोलूं या उसे सफेद बोलूं, ये आपकी अपब्रिंगिंग होती है. I think it's time that we. But would you be reworking your personal security detail after this incident, or have you already? Wouldn't you if you get sacked? That is what I'm asking you. Yeah. Have you already done that? I'm in the process, yes. And you know, as celebrities, मैं ये भी कह दूँ कि as celebrities, people blame celebrities के यार वो उसने मुझे मेरे साथ फोटो नहीं खिंचाई. उसने मेरे को कहा नो सॉरी. आज मुझे रियलाइज होता है कि वो लोग ऐसे क्यों करते हैं. मुझे कितने बार बोला गया कि गौर व्हाई डू यू गेट इनटू क्राउड्स, व्हाई डू यू डू दैट. अब मैं दो बार सोचूंगी और क्यों सोचूंगी, एक गंदे आदमी की वजह से. इस वक्त भी मेरा हाफ फेस ऑन फायर है, इट्स बर्निंग. But that's something that I leave the law to decide whether he deserves a punishment or not. Thank you. Thank you for coming here. Thank you for your support. And please, एक चीज कहना चाहूंगी आप सभी से, आप लोगों ने इतना एफर्ट किया है यहाँ पे आने के लिए. Just support the right things in the right lines, the right words. It's very important कि you portray वो जो चाहता है ना, वो जो चाहता था. मैं चाहती हूँ कि मीडिया और लोग उसे वो नहत ना दे, क्योंकि किसी का हक नहीं है किसी को डिक्टेट करना. आप बात करें, आप डायलॉग करें, आप कन्विंस करें, मगर प्यार से करें. और अगर प्यार से नहीं कर सकते तो अपनी जिंदगी जिए और सबको अपनी जिंदगी जीने दें. May Almighty give brains to the small minded people. एक चीज मैं बोलना चाहूंगी, एक बहुत अच्छा ट्वीट मैंने पढ़ा किसी एक नॉर्मल इंसान का. उसने कहा कि गॉड वाज स्लैप्ड फॉर वेयरिंग छोटी ड्रेस, I wish he got slapped for wearing a choti soch. And I hope and I trust that the Indian judiciary will give him that slap for wearing a choti soch. Thank you very much. Thank you.
Thank you.